अरे मेरी बाइक का तो पेट्रोल ही खत्म हो गया। अरे भिखारी, तुम तो ऐसे ही रहोगे सदा मदा। ये देखो मेरे पास बाइक है और अच्छी गर्लफ्रेंड है, तुम तो ऐसे ही रोड पे घूमोगे। अरे यार, ये मेरा बचपन का बहुत अच्छा दोस्त था। आज मेरी इसने पूरी नाक कटवा दी अपने गर्लफ्रेंड के सामने। मेरी औकात का इसने अंदाजा लगा लिया। अब मैं इसको अपनी स्किल का यूज कर कर बताऊंगा। दोस्तों, आप भी ऐसे घमंडी से नफरत करते हो तो आप प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो। फाइनली मेरी धूम गाड़ी बन गई। अब जानता हूँ ये अब मेरा दोस्त पूरा जल जाएगा अंदर से।